ਅੰਦਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਲੱਗਣਾ ਖੇਡ ਲੱਗੇ
ਮੇਰੇ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਜੀ ਨੇ ਪੰਗਾ ਲੈਣਾ ਨਾ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਸੜਕੇ ਪਰ ਖਜਲ ਵਾਲੇ, ਚਾਹੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਵਾਰ ਵਾਲੇ ਚਾਹੇ ਪਾਰ ਵਾਲੇ, ਹੁਣ ਕਦੀ ਨੋਟ ਕਰੀ ਸ਼੍ਰੀ ਨੇ ਪੰਗਾ ਲਿਆ ਔਰ ਨੁਕਸਾਨ ਚੱਲਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਸਿੰਚਾਈ ਕਰਦੇ ਚੱਲਦੇ ਦੇ ਆਦਮੀ ਹੈ, ਸੱਚ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਾਇਰਟੀ ਹੈ ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪਸੰਦ ਵੀ ਸੱਚ ਹੈ। ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਝੂਠ ਬੋਲੇ, ਜੇ ਲੀਡਰ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ ਤਾਂ ਲੋਕ ਉਸਦੇ ਲਾਲਚ ਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਬਣਾਇਆ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪਗੜੀ, ਆਹਦਾ ਨਾ ਪਗੜੀ ਸਵਾਲ ਜੱਟਾ ਤੇਰਾ ਲੁੱਟਿਆ ਮਾਲ, ਪਾਰੀ ਬਣਾਈ ਹੈ ਪਗੜੀ ਸਵਾਲ ਟੋ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਲੁੱਟ ਗਿਆ ਮਾਲ। ਕੋਈ ਜਨਾਨੀ ਸਾਡੀ ਅਸੀਂ ਧੀ ਭੈਣ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਘਰੇ ਵਾਲੀ ਬੋਏ ਰੱਖੀ ਐਸਾ ਕਰੈਕਟਰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ, ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਆਖਿਆ ਵੀ ਤੂੰ ਸਾਬਤ ਕਰਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਹਜੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹੁਣ ਸਾਬਤ ਵੀ ਕਰਾਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਛੱਡੀ ਲੱਗੀ ਚੇਂਜ ਕਰ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੁੰਡੇ ਕੀ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਮੁੰਡਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਬਾਠਿਆ ਮੁੰਡਾ ਜਾਂ ਚੱਜ ਨਾਲ ਲਿਖਾ ਲਿਆ ਤੇ ਪੁੱਛੇਗੀ ਟੀਚਰ ਦਾ ਗੱਲ ਯਾਰ ਸਾਲੇ ਦਾ ਕੰਟਰੈਕਟ ਉਸੀ ਆਖਦੇ ਜਾਂ ਚੱਜ ਨਾਲ ਲਿਖਾ ਲਿਆ ਤੂੰ ਕਲੇਮ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਸਾਲੇ ਬਾਅਦ। 40 ਸਾਲ ਦੀ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋਈ, ਕੁੜੀ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋਈ, ਔਰ 40 ਸਾਲੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਨੌਕਰੀ 60 ਸਾਲ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਾਲੇ ਦਾ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਆ, 48 ਸਾਲੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਚਰਚਾ ਖਤਮ ਹੋਈ। ਅਸੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹੜੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਕੋਲ ਆ, ਕਿਹੜਾ ਜ਼ਮਾਨਾ, ਕਿਹੜਾ ਟਾਈਮ, ਕਦੋਂ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਬਣਿਆ 96 ਕਦੋਂ ਦਾ, ਉਹਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੰਨੀ ਸਟਰਗਲ ਕੀਤੀ ਉਹ। ਔਰ ਸੁਣੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਅਸੀਂ ਸਿਆਸਤ ਦਾ ਸਾਈ ਦੇਖੀ ਸਾਰੇ ਕਿਤੇ ਲੜੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਐਜ ਏ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀ ਲੜੇ ਹਾਂ, ਐਜ ਏ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ਨ ਲੜੇ ਹਾਂ, ਐਜ ਏ ਅਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲੜੇ ਹਾਂ, ਐਜ ਏ ਸਰਕਾਰ ਲੜੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਡਰਦੇ ਹੈ ਅਗਰ ਅਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ। ਯਾਦ ਕਰੋ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਪੋਜੀਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸੀ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਬਾਅਦ ਐਮ ਐਲ ਏ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਦੇ ਗੱਲ ਅੱਜ ਹੈਂਡਲ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਚਿੱਕੋ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕੇਸ ਬਣਿਆ ਪੁਰਾਣ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਬਣਿਆ ਔਰ ਕਿੰਨੇ ਪੁਰਾਣ ਕੁੜੀਆਂ ਪਿਲਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਮਰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਮੇਰੀ ਸੁਣਾਓ ਕੀ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਆਪਣੇ ਲਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੋ ਵੀ ਦੇਖਾ ਔਰ ਸ਼ੂਗਰ ਕੇ ਡਾਕਟਰ ਕੋ ਵੀ ਦੇਖਾ। ਜਬ ਸ਼ੂਗਰ ਕੇ ਡਾਕਟਰ ਥੇ ਵੋ ਤਬ ਲੋਗੋ ਕੋ ਦਵਾਈ ਦੇਤੇ ਥੇ ਸ਼ੂਗਰ ਠੀਕ ਕਰਨੇ ਕੀ, ਲੇਕਿਨ ਜਬ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਬਣੇ ਤੋ ਵੋ ਲੋਗੋ ਕੀ ਖਿਦਮਤ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਉਸਸੇ ਵੋ ਵਾਪਸ ਜਾ ਕੇ ਵਹੀ ਖਿਦਮਤ ਉਸਕੋ ਅੱਛੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਵੋ ਸ਼ੂਗਰ ਕਾ ਡਾਕਟਰ ਬਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ 10 ਸਾਲ ਮੇਂ ਸ਼ੂਗਰ ਕੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਤਨਾ ਸ਼ੂਗਰ ਬੜਾ ਦਿਆ ਹਮਾਰੇ ਕੰਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਕੇ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਉਨਕਾ ਵੋ ਸ਼ੂਗਰ ਕਮ ਕਰ। ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਕੰਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਪੈਚ ਕੀ ਵੀ ਹੋਗੀ, ਕੰਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਮਿਊਨਿਸਪੈਲਿਟੀ ਕੇ ਕਾਉਂਸਲਰ ਕੀ ਵੀ ਹੋਗੀ, ਕੰਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਸਰਪੰਚ ਕੀ ਵੀ ਹੋਗੀ, ਕੰਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਇੱਕ ਐਮ ਐਲ ਏ ਕੀ ਵੀ ਹੋਗੀ ਔਰ ਕੰਸਟੀਚੁਐਂਸੀ ਇੱਕ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਕੀ ਵੀ ਹੋਗੀ।
वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जिसने न कभी किसी की तरफ देखा, न किसी का काम किया, न किसी इलाके में गया, क्योंकि इसी पार्लियामेंट का एक आदमी नहीं है। 10 साल तो मेरी असेंबली में कभी आया ही नहीं, देखा भी नहीं, मालूम भी नहीं। हमारी बहनों को, माताओं को, नौजवानों को, बुजुर्गों को मालूम भी नहीं है वो ये मेंबर पार्लियामेंट जो मोदी जी का मुखुटा लेके इलेक्शन में आता है, बाद में 5 साल फुर होके गायब हो जाता है। 5 साल उसको अपने खड़बच्चों की ठेकेदार याद आता है, 5 साल उसको अपना बिजनेस याद आता है, जो पहले लाखों में था आज हजारों करोड़ों में। और 5 साल के बाद मुझे शर्म आती है वो कैसे लोगों के पास आते हैं, मुझे शर्म आती है। जो आदमी 10 साल लोगों के पास जाए, जिसकी डियो लेकर लोगों को नसीब ना हो, जिसकी सुपारिश लोगों को नसीब ना हो, जिसका काम लोगों का नसीब ना हो, जिसने कोई प्रोजेक्ट नहीं बनाया, जिसने किसी को 10% पैसे का एहसास नहीं किया, वो किस मुंह से लोगों के पास आता है वो मामला। हम भी एमएलए रहे, मैं 10 साल एमएलए रहे, चमड़ी तक हमको लोगों ने उतारी, रात दिन लोगों में बैठते थे असेंबली में, तो लोगों का मसला, गली गली कोचे कोचे बनाए, क्षेत्रों में पुल बनाए, सड़कें बनाई, स्कूल बनाए, डिस्पेंसरियां बनाई, ऐसा काम किया, दोबारा लोगों ने चुना। लेकिन मुझे समझ नहीं आता है कि मोदी जी ने ये दो लोग के कौन से लोग रखे हैं जिन्होंने लोगों को कभी चेहरा ही नहीं दिखाया। हद है, ऐसी गाय मोदी जी ने हमको दी जिसको हमें घास खिलाना पड़ता है लेकिन दूध नहीं दे रही है। 10 साल से हम सोच रहे कोई ना कोई दूध का गिलास तो दिखेगा उनको, हम क्या करेंगे ऐसी गाय जो दूध न दे, क्या तो खंगड़ गाय को करना क्या है? हम घास खिला खिला के उसको तंग आए, जब इलेक्शन आता है मोदी जी का फोटो लेके आते हैं, जब हम बोलेंगे अरे भैया हमारा काम करो, आगे से बोलेंगे मंदिर मस्जिद, अरे भाई मंदिर मस्जिद, हम मस्जिद में जाते हैं, आप मंदिर में जाते हो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुमको कौन सी प्रॉब्लम है बताओ। इसलिए मेरी गुजारिश है तुम लोगों से, जाओ अपने बच्चों का फ्यूचर सोचो, जो बच्चे इस वक्त गर्व में है, 12वीं पढ़ रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, 2014 में जो 40-30 साल का था वो 40 का हो गया, उम्र हो गया, मोदी जी की 2 करोड़ की नौकरियों का इंतजार करते करते उसका करियर बर्बाद हो गया, वो 37 साल का था वो 45 का हो गया, जो 27 साल का था वो 37 क्रॉस हो गया, बर्बाद होगी हमारी नस्ल। आज 1 नंबर पे हम बेरोजगारी में पहुंचे, क्या आप आइंदा आने वाली नस्लों को बेरोजगार देखना चाहते हो? बेरोजगार देखना चाहते हो? इन लोगों ने जम्मू कश्मीर को बर्बाद कर दिया, हमारी स्टेट का यूपी बनाया, हमारा बिहार का दिया हुआ स्टेट सब्जेक्ट इन्होंने छीना, हमारा दरबार को इन्होंने खत्म किया, घर घर इन्होंने प्रॉपर्टी टैक्स और सवाल मीटर लगा दिए, क्या कुछ नहीं किया? अगर बीजेपी के जुल्मों की दास्तान सुनाए तो रात यही हो जाएगी, कोई जुल्म नहीं बकाया रखा, मुलाजिमों को हिरासमेंट, नौजवानों को हिरासमेंट, यहाँ गरीबी की रेखा बढ़ गई, जिसका ये कहते थे हम
सस्ते में आधे में गैस सिलेंडर देंगे, वो आज 1200 का हो गया, डीजल आज 100 रुपए का हो गया। ये याद रखना, अगर खुदा न करे, भगवान न करे, ये लोग दोबारा आ गए तो जो डीजल 100 रुपए लीटर है वो 200 चला जाएगा, जो 1200 रुपए का सिलेंडर है वो 2500 पे चला जाएगा। इसको कोई काम नहीं है तुम्हारे, और जब इलेक्शन आएगा तब 10 रुपए काम करेंगे। बोलेंगे देखो जी 250 का पेट्रोल था, हमने 10 रुपए काम किए, 240 रुपए का था। बोलेंगे देखो हमने 2500 का गैस सिलेंडर में 100 रुपए काम किया, 2400 का दिया। ये करते ही तो लिहाजा मेरे भाइयों, बुजुर्गो, दोस्तों, मेहरबानी करके भूल जाओ ये फिरका परस्ती जो या इन लोगों ने दिमाग में डाली है। इस फिरका परस्ती से कुछ नहीं निकलेगा। वो लोग जो नौकरियों के लिए तरसते हैं, वो हमारी बहने जो ओरेज होगी टीचर की नौकरी के इंतजार में, टीचर 2012 में हमेशा हर साल टीचर की नौकरियां डिस्ट्रिक्ट में निकलती थी, नहीं। वो सरकार न कमी है, जो सरकार नौकरियां छीने वो सरकार न कमी, जो सरकार चिट्टा बेचे वो सरकार न कमी है, जो सरकार हमारी माइनिंग बेचे वो सरकार न कमी है, जो सरकार लोगों से न मिले, जो एमपी लोगों से न मिले, जो लोगों को न मिले वो सरकार बदलनी है, सारा पूरा क्लियर फंडा है। असें क्लियर कट रखे दा कि जिस आदमी के अंदर इन्नी नफरत लोगों आस्तै, इन्ना मैं खड़ा गुस्सा लोगों आस्तै, ऐसे लीडर चाहिए सी। इसे ग्राउंड ही चीज सवाल है, और इसलिए बदलना बड़ा जरूरी है। मुद्दे बड़े साफ हैं, जमीन खोली लोगों की वापस करानी, नौकरियां नहीं चला रही वापस कर, फौजी साढ़े इलाके ने डोगरे की फौज से जाते हैं, असी बनाई उड़े होना अग्निवीर, क्या फौजी नहीं बनाना उसी? फौजी की लाड़ी फौजी नहीं होती, अग्निवीर की क्यों होनी है? ज्वालामुखी की हालत बनाई साड़ी, फौज कमजोर की जा रही है, और इकनॉमिकल कंडीशन लोगों की गिरती जा रही है, महंगाई हर चीज़ बदती जा रही है, बिजली 60,000 मेगावाट बिजली का पानी साढ़े को, लेकिन बिजली फ्री मिलनी चाहिए, और बिजली लगातार बदती जा रही, किराया बदता जा रहा, मकान की नापी लिया, स्मार्ट मीटर सारे स्मार्ट चीज होंगी जी, कोई फायदा लगे खुश होया, ये स्मार्ट मीटर बना दे, उसका ना रखो सारा गंदा मीटर, डर्टी मीटर, डर्टी देने वाले, वो गल की जा, इस करिए बड़े मसले, बड़ा कुछ है, वो फिर जलसे जो उत्थे करनी गल, बाकी स्थाई तरीक फार्म भरना है। बीजेपी ने फील्ड किया है, सरूरी साहब को फील्ड किया है, यहाँ पे क्या लगता है इससे कांग्रेस को फर्क पड़ेगा? आदमी की सोच कुछ भी हो, लेकिन लोगों की सोच बदल चुकी है, इस समय लोग चेंज हो चुके हैं, लोगों को कोई कैंडिडेट नहीं दिख रहा, एक को हराना दिख रहा है और मुझे जिताना दिख रहा है, बाकी बात ही नहीं रही है, और फ्यूल की बातें हैं, और कोई जो मर्जी सोच के खड़ा करे, जो मर्जी सोच के खड़ा हो जाए, असली में लोगों ने फैसला किया है, द वॉइस ऑफ द पीपल, द वॉइस ऑफ गॉड, लोग आवाजें खलक आवाजें दा, एक गल याद रखना, इसलिए आवाज जनता की आवाज है, कि हर सरस्वती बेजी दी है पे इसी राणा ते चौधरी लाल सिंह जिताना, तो हुण फिर त्रीआ कुत्थों आई है बिच्च, हैं?
ਕੌਣ ਆਈ ਹੈ ਵਿੱਚ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲਾਦਮ ਸਾਰੇ ਹੋ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਕੌਣ ਨਾ ਖਾਮ ਖਾ ਇਹ ਹੈ।